गाइस आज हम करेंगे छोटा ऑपरेशन। ये हो गई लाइट की व्यवस्था और ये हो गई हथियार की व्यवस्था जो ये होम पे होने वाला है। गाइस आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, ये है ऑपरेशन। इसका करना है, ये पैर में से निकालना है अपने को, ये जो कि थंब में जाके घुस गया है। तो गाइस ऑपरेशन चालू करते हैं अब। गाइस आपको कुछ दिख रहा होगा, ये सुई की नोक पे जो दिख रहा है ना, बहुत स्टार्ट बड़ा ऑपरेशन ये निकाल लिया गया है। मिशन सक्सेसफुल हो गया है, दिखा, यही है मिशन सक्सेसफुल।